हाय फ्रेंड्स, हमी ऑटोमोबाइल में आपका स्वागत है। ये रिनोल्ड की डस्टर कार है। इसमें क्या हो रहा है, पेट्रोल कार है ये, और इसको स्टार्ट कर रहे हैं तो इसका जो थोड़ा इंजन है वो बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन हो रहा है, और मतलब रेस कर रहे हैं तो गाड़ी पिकअप भी बराबर नहीं आ रहा है रेस करने में। तो इसको चेक करेंगे इसमें क्या प्रॉब्लम आ रहा है। तो अभी इसको पहले स्कैन करके देखेंगे, स्विच ऑन करके स्कैन करेंगे क्या फॉल्ट है, पूरा स्कैन करके इसका रिपोर्ट देखेंगे पहले। तो देखते हैं, अभी चाबी लगाया मैंने, चाबी लगा करके इसका स्विच ऑन करेंगे, और पहले मैं आपको स्टार्ट करके इसमें दिखा देता हूँ क्या हो रहा है। तो ये देखिए, स्टार्ट किया, ये पूरा वाइब्रेशन हो रहा है, आरपीएम ऊपर नीचे जा रहा है, और रेस करने में पूरा गाड़ी पिकअप भी नहीं ले रहा है बराबर। और इसमें ये लाइट भी आ रहा है, स्टॉप वाला, ये लाइट भी आ रहा है इसमें स्टॉप। तो स्कैनर लगा दिया है मैंने, यहाँ पर स्कैनर लगता है। तो अभी इसको स्कैन करके चेक करेंगे क्या फॉल्ट। गाड़ी बंद कर देते हैं, गाड़ी बंद करके स्विच ऑन कर देंगे इसे। तो देख सकते हैं, इसको स्कैनर लगा दिया है, ऑटोमेटिकली सर्च करेंगे इसको। यस, ओके, तो हो रहा है स्कैनिंग। तो डस्टर इंजन कंट्रोल मॉड्यूल को रीड करेंगे इसका। तो ओके, रीड डीटीसी। तो देख सकते हैं, इग्निशन कॉइल 4 सर्किट ओपन का फॉल्ट आ रहा है, और ऑक्सीजन सेंसर का एक फॉल्ट आ रहा है। तो 2 फॉल्ट आ रहा है इसमें। तो इग्निशन कॉइल 4 सर्किट ओपन या शॉर्ट सर्किट। तो बाहर जा कर के चेक करेंगे इसमें फॉल्ट क्यों आ रहे हैं, ये चेक करके फिर इसको वापस से स्कैन करेंगे। तो देख सकते हैं, इसका जो फॉल्ट आ रहा था, ये 4 नंबर इग्निशन कॉइल का फॉल्ट बता रहा था। तो 4 नंबर इसका यहाँ से चालू होता है, 4 3 2 1। तो ये 4 नंबर का ये है, और इसका जो वायरिंग है वो देख सकते हैं, लूज़ कांटेक्ट लग रहा है ये। और ये चेक किया मैंने, तो इसको ये किसी ने इसमें वायर उल्टा लगा दिया था। तो गाड़ी किधर से और से आई है गाड़ी, ये किधर और गैरेज पे भी काम हो चुका है इसका। तो इसका वायरिंग जो है ना, ऊपर नीचे किसी ने लगा दिया था, जिसकी वजह से इसमें ये प्रॉब्लम आ रहा था। तो अभी देखते हैं, इसको नीचे ऊपर करके प्रॉपर लगा दिया है। तो अभी वापस से इसको स्कैनिंग करेंगे, स्कैन करके स्टार्ट करके चेक करेंगे। तो ये वायर उल्टा लगने की वजह से भी इसमें प्रॉब्लम आता है, और इसका जो सॉकेट है वो बहुत कमज़ोर होता है, टूट जाता है, प्लास्टिक का रहता है। तो अभी वापस से स्टार्ट करके और स्कैन करके एक बार चेक करते हैं। तो अभी चाबी ऑन है, और इसको क्लियर फॉल्ट मेमोरी कर देंगे। ओके, ये फॉल्ट क्लियर हो चुका है, क्लियर फॉल्ट मेमोरी कंप्लीटेड, रीड डीटीसी। तो देख सकते हैं, नो फॉल्ट आ रहा है। अभी गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। तो देख सकते हैं, गाड़ी स्टार्ट हो गई है, और वो जो लाइट आ रहा था स्टॉप का, वो लाइट भी चला गया है। अभी गाड़ी का जो आरपीएम है वो भी पिकअप ले रहा है इंजन, पहले पिकअप ही नहीं ले रहा था। तो इसका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है। अभी इसको वापस से डीटीसी चेक कर लेते हैं कि फॉल्ट आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो देख सकते हैं, इसमें नो फॉल्ट कोड आ रहा है, जो भी फॉल्ट आ रहा था सब क्लियर हो गया है, और इसका जो पिकअप का प्रॉब्लम था वो भी सॉल्व हो चुका है। गाड़ी बंद कर दिया मैंने। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक करें, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।